Good afternoon, friends. On behalf of Press Information Bureau, I welcome you all to this press conference. It's my privilege and honor to introduce the Union Minister of State Independent Charge for Textiles and Minister of State for Parliamentary Affairs, Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation, Shri Santosh Kumar Gangwarji. I extend a warm welcome to you, sir. I also welcome Secretary Textiles, Shri Sanjay Kumar Panda, the Honorable Minister will make his opening remarks now. I request you to kindly switch off your mobiles or keep them on silent mode. Over to the Minister. धन्यवाद मित्रों दो चार मिनट लेट हो गए आने में रास्ता कुछ बदल गया मेरी भी जानकारी नहीं था रास्ता ये बंद क्यों है पर आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मैं बहुत लंबे समय बाद आप लोगों के बीच में हूँ और आप सबका प्रेम और स्नेह निरंतर मिलता रहा सत्ता परिवर्तन के साथ माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो जिम्मेदारी मुझको दी है उस जिम्मेदारी के अनुसार ही मैं यहाँ पर आपके बीच में हूँ और जिस ढंग से वर्तमान सरकार काम कर रही है आप सब उससे परिचित हैं आप ये कह सकते हैं कि संतोष जी बहुत देर से आ पाए बहुत अधिकांश मंत्रियों से आप लोगों की बातचीत हो चुकी है पर हमारा मंत्रालय सभी लोग आखिरी प्रायोरिटी पर लेते हैं तो हमने भी कहा कि हम भी आराम से आप लोगों के बीच में जाएं पर हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे मंत्रालय में आप लोग रुचि लें और यही वो मंत्रालय है जो माना ये जाता है कि कृषि के बाद सबसे अधिक एम्प्लॉयमेंट इस मंत्रालय में है और सबसे अधिक एक्सपोर्ट इस मंत्रालय में है पिछले वर्ष ही हमारा एक्सपोर्ट करीब 40 बिलियन डॉलर के आसपास रहा तो हम आज आप सबका यहाँ पर स्वागत करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप हमको सहयोग करेंगे हमारी सहायता करेंगे मंत्रालय अच्छे ढंग से चले और इस मंत्रालय को लोग अच्छे ढंग से रिकग्नाइज करें ये हमारी रुचि है इसमें जो कमियां हैं वो भी आपके माध्यम से हम मिलकर दूर करेंगे और यहाँ पर आने के बाद मुझे लगा कि इसमें काम करने की बहुत संभावनाएं हैं और हमारे श्री पांडा जी से अभी आपकी मुलाकात हुई है पांडा जी अभी एक महीना पहले मंत्रालय में आए हैं पर मुझको बहुत ही अच्छा लगा कि आपकी टेक्सटाइल में अच्छी रुचि है और सेरीकल्चर के आप मास्टर हैं और उसकी हम लोगों ने शुरुआत भी कर ली है और अभी सबसे पहले हम आपको एक 5 मिनट का एक डॉक्यूमेंट्री दिखाएंगे कि हमारे मंत्रालय के बारे में आप कुछ थोड़ा सा समझ लें उसके बाद 10 मिनट मैं आपसे बात करूँगा पांडे जी से आग्रह करूँगा कि आपको वो डॉक्यूमेंट्री दिखाने का आप प्लीज स्विच ऑफ द लाइट या From the largest economies of the world, and among the sectors fueling the growth of this economy is a sector so old and precious that one can find its roots in the age of Harappan civilization. Those of you earning your bread and butter from this sector, we know you believe in something. You believe in the art that has survived ages. You believe in the potential of your sector. And you believe in providing for the world. Your new government too believes in you. Precisely why, in the initial days itself, the new government reached out to you with seeds of opportunities. Seeds that will yield a better tomorrow for the youth, entrepreneurs, artisans and the industry.
exports, sowing the seeds that would lead an export-friendly economy. With a vision to create an export-friendly economy, the government introduced several initiatives. Duty-free entitlement to garment exporters for import of trimmings, embellishments and other specified items increased from 3% to 5%. This initiative is expected to generate an additional RMG exports estimated at 10,000 crore rupees. The government has also proposed to extend the 24/7 customs clearance facility at 13 airports and 14 seaports, resulting in faster clearance of import and export cargo. Even the proposal for imposing duty on branded items was dropped due to the efforts of the Honorable Minister, providing relief to the entire value chain. Handlooms and handicrafts. The government also took the challenging task of sustaining the potential of handlooms and handicrafts sector. The major crafts of Varanasi will be promoted by providing assistance to the artisans with better skill, design and supply of tool kits, etc. 5,000 carpet weavers will be trained under a skill development program. An integrated design project of 5 months duration for wooden toys to be organized. Skill development and incubation centers are being proposed to promote even development of the states. Sowing the seeds that would yield a modern market mechanism. Land has been identified for a trade facilitation center and a craft museum to be set up at Choka Ghat in Varanasi at a cost of 50 crore rupees, which will provide the artisans a direct marketplace. Action has been initiated to identify traditional handloom weavers. Handicraft artisans' villages will be developed as tourist destinations. The government has formulated an e-commerce initiative with Flipkart India Private Limited to provide an online marketing platform for the weaver families. Lakme Fashion Week this year dedicated a day showcasing the vibrancy and magic of Indian weavers and crafts. SITP, sowing the seeds that would yield new opportunities. The new government moved swiftly to clear proposals for 13 SITPs with a grant of 520 crore rupees for infrastructure development. Sabka saath sabka vikas. Hum sabka vikas chahte hain, lekin sabka saath utna hi anivarya hai. Us mantra ko lekar ke hum aage badhe. This in turn will attract private sector investments worth 3,240 crore rupees, generating direct employment for about 35,000 people over the next 3 years. Sil and Pashmina. India is the second largest producer of silk in the world and employs large number of skilled and unskilled tribal women. Recognizing their contribution and efforts, the Honorable Minister of State for Textiles felicitated 54 women engaged in sericulture. During his recent visit to Jammu and Kashmir, the Honorable Prime Minister declared a scheme for promotion of Pashmina. Provision of 30 crore rupees for the same was made in the 2014-15 budget, which will be utilized for promotion of Pashmina in Leh-Ladakh region of Jammu and Kashmir, setting up a new hairy plant in Ladakh to increase productivity, setting up solar-powered community centers, sheds for animals and pakka shelters for nomads. MIFT Srinagar. With a vision to encourage and train the youth of Jammu and Kashmir for fashion designing and thereby generate employment opportunities, the government has increased its financial support for setting up MIFT center from 50% to 90%. The commitment of the new government is evident from its achievements. During April to August 2014, the textile exports registered a growth of 9.5% against the corresponding period of last year, while RMG exports grew 17.7% and carpets 22.2%. Besides a new textile policy focusing on the growth of the industry by 2025 has also been drafted and is in the process of finalization. And the story doesn't end here.
provision of 200 crore rupees for developing textile mega clusters at Varanasi, Bareilly, Lucknow, Surat, Kutch, Bhagalpur, Trichy, and Mysore. 20 crore rupees to set up a Hastkala Academy for the preservation, revival, and documentation of the handloom handicraft sector in PPP mode in Delhi. These were a few announcements from Budget 2014-15. However, for the textile sector, the budget of 2014-15 were not just announcements, but a call to come together for a purpose, for getting up for new possibilities, for stepping up for the next textile revolution. Ministry of Textiles, Government of India. टेक्सटाइल पार्क हमारे मंत्रालय का एक फ्लैगशिप कार्यक्रम है और हम जब आए थे तो हमको लगा कि 12th प्लान में जो काम होना था वो बीते समय से पेंडिंग था. सबसे पहले इसको हमने अपने प्रायोरिटी पर लिया और तत्काल जैसे ही हमको जानकारी मिली और तुरंत जो एप्लीकेशंस आई थी उसके आधार पर ये मिला कि 13 पार्क्स ऐसे हैं कि जिनमें कोई शिकायत नहीं है और हमारी जो कमेटी इसकी है उन्होंने इसको क्लियर किया. तो हमने उसको तुरंत इसको क्लियर करने का काम किया और 13 में 11 की घोषणा कर दी है. महाराष्ट्र के चुनाव की वजह से शेष रुके हुए हैं और इसमें ऐसे स्थानों पर है कि जो अपने आप में विशेष महत्व रखते हैं, चाहे फिर वो जम्मू कश्मीर में एक हो, चाहे फिर तेलंगाना में एक हो और इसके अलावा आसाम में भी एक है. ये वे क्षेत्र हैं कि जहाँ पर बहुत अच्छी संभावनाएं हैं और उसके हिसाब से काम भी हो रहा है. इसमें जैसा भी आपने देखा होगा कि इन 13 पार्क्स में 520 करोड़ रुपया खर्च होगा मंत्रालय के द्वारा और करीब करीब 3000 से ऊपर करोड़ रुपया और लगेगा. और जैसा बताया कि 30,000 से अधिक 35,000 एम्प्लॉयमेंट होगा. एम्प्लॉयमेंट इससे ज़्यादा ही होगा और पैसा भी इससे ज़्यादा लगेगा हमारा ऐसा मानना है, क्योंकि जो लोग हमसे संपर्क कर रहे हैं वो इसमें और अधिक रुचि ले रहे हैं. इसमें मेगा टेक्सटाइल पार्क की भी लोग बात कर रहे हैं कि हम बड़े पैमाने पर इस काम को करना चाहते हैं और हमें लगता है कि ये एक हम लोगों के लिए जो कार्यक्रम है, क्योंकि अब तक 52 पहले से स्वीकृत पार्क थे. हम आपके संज्ञान में इसलिए आना चाहूँगा, उसकी भी हमने जानकारी ली कि कितने काम कर रहे हैं, कितने नहीं कर रहे हैं, क्या कमी है. तो हमने पहले तो ये जानने की कोशिश की कि हमारे मंत्रालय के स्तर से इसमें कहीं कोई कमी है कि हम इसमें देरी कर रहे हैं. तो हमें पता लगा कि मंत्रालय के स्तर से कोई देरी नहीं है और कंप्लीट हैं करीब 16. बाकियों में कहीं पर ज़मीन की दिक्कत है, कहीं पर कुछ आर्थिक समस्या है, कहीं पर बिजली की प्रॉब्लम है. हमने तय किया है कि हम आने वाले 2-3 महीने में इन सारी बातों को लेकर संबंधित राज्यों में बात भी करेंगे और कैसे इसका शीघ्र निस्तारण हो. और इसमें कुछ हमें ऐसा भी लगा कि ऐसी पॉलिसी बन गई कि लोगों ने प्रारंभिक रूप से औपचारिकताएँ पूरी नहीं की थी और वो पेंडिंग है. इसको हम आने वाले समय में शिकायत का मौका नहीं देंगे. जैसा मैंने आपको कहा कि 13 स्वीकृत कर दिए, अभी 13 हम और कर सकते हैं. इसके लिए भी अगले हम लोगों ने टाइम बाउंड प्रोग्राम दिया है कि हम इसके लिए एक ऐसी योजना लेकर आएंगे कि ज़्यादा समय इसमें ना लगे और एक जल्दी से जल्दी इसमें स्वीकृति देकर इस काम को आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि इसमें संभावनाएं बहुत अच्छी हैं और उद्योगपति आकर इस काम को करना भी चाहते हैं और इसमें रुचि भी ले रहे हैं. अब इसके साथ एक प्रोसेसिंग पार्क डेवलपमेंट की बात चल रही है. इतना बहुत ज़्यादा बात चलती है कि साहब इफ्यूलेंट पॉल्यूशन कैसे दूर करें, समाप्त करें, और इस काम के लिए हमारे पास फंड है, 500 करोड़ रुपया है और इस दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं कि हम इसको बहुत जल्दी अंतिम रूप दे दें. और हम लोगों ने एक समय सीमा निर्धारित की है कि 2 महीने के अंदर जितने भी ऐसे हमारे पास आवेदन आएंगे, जो भी इस प्रक्रिया के हिस्से होंगे, उनको हम निस्तारित करेंगे. और ये वास्तव में पार्क डेवलपमेंट के लिए इसकी आवश्यकता है. हम सब समझते हैं कि क्योंकि जिस ढंग से पर्यावरण मंत्रालय रोकथाम करता है तो फिर चीज़ें फिर रुक जाती हैं, हम सबकी समझ में भी आता है. एक अभी बहुत ही महत्वपूर्ण काम हम लोगों ने किया. हम जब मंत्रालय में आए तो लोग हमको कहते थे कि आप आ रहे हैं, NTC मायने रखता है, NTC का ज़रा ध्यान रखना.
और हम तो एकाध ने ये भी सलाह दे दी कि कुछ बेचबाच मत देना, तो हमने कहा कोई बात नहीं है। एनटीसी की ओर हमने ध्यान दिया। उत्तर प्रदेश में एनटीसी के 11 प्लेसेज हैं और बीआईसी के 35 प्लेसेज हैं। पिछले 15 वर्षों से ये मामला पेंडिंग चल रहा है और ये जानकर हमको आश्चर्य हुआ कि अब तक भारत सरकार का 500 करोड़ रुपया इसमें वो खर्च हो गया जो अनावश्यक था। हम उसमें किसी को दोष देना नहीं चाहते हैं। हमने माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश को पत्र लिखे, फिर हमको समय मिला, हम उनसे मिलने गए और मिलने के बाद में हमारी बातचीत बहुत सकारात्मक हुई। हमने जब ये दो बातें उनके सामने रखी कि हमने कहा कि भाई ये प्रॉब्लम है, आप इसमें हमारी मदद करें, तो मैं आप लोगों के माध्यम से भी धन्यवाद देना चाहूँगा माननीय मुख्यमंत्री जी को। उन्होंने हमारी बात को स्वीकार किया। हमारे ऑफिस के जो अधिकारी गए थे, जो जॉइंट सेक्रेटरी गई थी, वहाँ जाकर बात की थी और पॉजिटिव रिजल्ट मिला और उन्होंने हमारी बात पर सहमति दाखिल की। और 15 वर्षों के बाद करीब करीब एक 2000 करोड़ बीआईसी और करीब 1750 करोड़ एनटीसी, इतने मूल्य की संपत्तियां हैं जिनका हम बहुत आने वाले बहुत जल्दी समय में निस्तारण कर देंगे और ये एक ऐसी प्रॉब्लम का हम हल करेंगे जिसको हम लंबे समय से पेंडिंग था और लोग हमको उंगली उठाते थे कि भाई इसका निस्तारण क्यों नहीं हो रहा है। तो हमें लग रहा है कि ये एक बड़ा कदम होगा और हमने जो मुंबई में एनटीसी के स्थान हैं उनके बारे में भी एक मन बनाया है कि चुनाव की प्रक्रिया समाप्त होने के बाद हम हर जमीन को लेकर ऐसी प्राइम लोकेशंस में है, हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जो किसी को उंगली उठाने का मौका मिले और शिकायत का मौका मिले। हम आप सबके माध्यम से भी इसमें सुझाव चाहेंगे क्योंकि कैसे इसका निस्तारण किया जाए, तो मैं इस बारे में आपको समय समय पर आपके संज्ञान में लाता रहूँगा। मैं पिछली 9 तारीख को ही माननीय मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश को मिला था और उनसे उत्तर प्रदेश के बारे में अन्य स्थानों की भी चर्चा हुई थी। हमने उनको कहा था कि माननीय प्रधानमंत्री जी की रुचि है इस विभाग में और वो बहुत कुछ चाहते हैं, तो उन्होंने हर किस्म का, उन्होंने आगे के भी सुझाव दिए कि भाई कहाँ दरी उद्योग है, कहाँ कालीन उद्योग है। जैसे कालीन उद्योग है भदोही मिर्जापुर, बहुत अच्छा स्थान है, पर दुनिया के देशों में हमारे बारे में विपरीत बात कही जाती है कि यहाँ पर चाइल्ड लेबर है, सारी बातें हैं, पर हम लोग इस बात को समझते हैं। मैं जिस जिले से आता हूँ उस जिले में भी एक बहुत बड़ा उद्योग है जरी जरदोजी का और वहाँ पर परिवारों के बच्चे इस काम में लगे रहते हैं और बच्चे काम करते हैं। और जब मैंने मुख्यमंत्री जी को यह कहा कि हमारे यहाँ एक विशेषता हो गई है, जिन परिवारों के बच्चे पुश्तैनी इस काम को करते हैं उनकी उंगलियाँ लंबी हो जाती हैं और पतली हो जाती हैं, बोले हाँ बात तो आप ठीक कर रहे हैं, ये समझ में आता है। अब ये बात देश के बाहर भी लोगों को समझाएं और हम अपनी बात को सही ढंग से लोगों के सामने रखें कि भाई हमारे यहाँ चाइल्ड लेबर नहीं है, हमारे यहाँ पारिवारिक ढंग से जो काम होता है उस काम की पहचान बनती है और उस काम को आगे हम बढ़ाते हैं। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगली बात जो हम आपके सामने कहना चाहते हैं वो और भी महत्वपूर्ण है। बुनकरों की संख्या लगातार कम हो रही है। अगर 95-96 के संसद में ये संख्या 63 लाख थी तो 9-10 में घटकर ये 43 लाख हो गई। हम लोगों ने जानकारी की, तलाश किया, क्या वजह है। एक तो श्रम साध है, मेहनत ज़्यादा है, दूसरा इसमें आय कम है। बुनकरी के काम में जो मजदूर काम करता है, जो व्यक्ति परिवार में काम करता है, उसको उतना पैसा नहीं मिलता है। और इसके विपरीत जो अन्य ढंग से काम करते हैं वो ज़्यादा कमाते हैं और जो बुनकर लोग बनाते हैं उसकी एक चीज़ ही क्वालिटी अलग होती है, उसकी कीमत भी अलग होती है। आप इसको पहचानने का काम हम लोग कर रहे हैं, हमारा मंत्रालय इस दिशा में प्रयासरत है और हम कैसे इस विधा को संरक्षित करें, इन लोगों को संरक्षित करें। धीरे धीरे हमने काम शुरू करें हैं, बुनकरों के परिवार वालों के स्वास्थ्य की चिंता करते हैं क्योंकि इन सब लोगों की स्वास्थ्य की चिंता, फिर बुनकरों के परिवार की पढ़ाई की चिंता और फिर उनका इंश्योरेंस सही ढंग से हो, ये सारी बातों की हमने शुरुआत कर दी है। और जो अच्छे बुनकर हैं जिनको पुरस्कार प्राप्त है उनको भी हमने जिस ढंग से सहयोग करना चाहिए, उनको पेंशन भी हमने 1000 से बढ़ाकर 2000 कर दी। ये इस हिसाब से इसलिए काम कर रहे हैं कि ये लोग अगर स्थापित रहे, इन लोगों को हमने संरक्षित किया, तो ये लोग अच्छे ढंग से काम करेंगे और एक सही ढंग से काम करेंगे। हमने एक काम और कोशिश किया कि बिचौलिए बीच में बहुत आ जाते हैं, बिचौलियों को दूर करने के लिए, क्योंकि कभी कभी तो ऐसा लगता है कि 3-3, 4-4 स्थानों पर चीज़ बिकती है फिर अल्टीमेट खरे बायर के पास जाती है। हम लोगों ने अभी फ्लिपकार्ट से समझौता किया है और उसके माध्यम से हम डायरेक्ट जो
बन रहा है वहाँ से ही सीधे, और फ्लिपकार्ट वालों से भी हमने जो समझौता कराया तो वो केवल 3-5% के बीच में ही लाभ लेंगे, और उनकी प्रोडक्ट को हम सीधे फ्लिपकार्ट ही पहुँचाने का काम करेगा। और इसके लिए लोगों ने तारीफ भी की है, क्योंकि बुनकर लोग, अभी मैं 2 दिन पहले बनारस में था तो वहाँ पर कुछ बुनकरों ने कहा कि इससे हमारी प्रोडक्ट सामने दिखाई आ रही है और समझ में आता है। मैं भी 1 सप्ताह पहले आगरा भी गया था, वहाँ भी जो काम देखा नक्काशी का, कारीगरी का, मुझे लगा कि उनको लगता है कि हमारा बायर सीधे हमारे पास आए और हमसे लेकर जाए, तो इसका उनका मानना है कि एक अच्छी दिशा में एक अच्छा कदम है। हमने इसमें एक काम और किया है, आपको ध्यान होगा कि निफ्ट हमारा एक प्रेस्टीजियस संगठन है, इसकी एक अलग पहचान है, निफ्ट के बच्चे हमको मिलते रहते हैं। अब हम अपने इस बुनकर के काम को निफ्ट के साथ जोड़ना चाहते हैं। निफ्ट के बच्चों से हमने कहा है आप इनको बात करिए, इनसे सीखिए। अभी मैं 2 दिन पहले जब बनारस में था तो वहाँ पर लोगों की डिमांड रही कि निफ्ट के बच्चे हमारे यहाँ आए, तो हमने ये तय किया है कि हम एक रायबरेली का सब सेंटर निफ्ट में ही बनारस में ही बनाएंगे कि वहाँ पर आकर एक इस ढंग से बच्चे समझ सकें और इस बात को आगे बढ़ा सकें और उनकी पहचान बना सकें कि किस ढंग से बुनकर लोग काम कर रहे हैं और किस ढंग से कारीगर लोग आगे बढ़कर काम कर रहे हैं। और ये वास्तव में निफ्ट के बच्चों ने भी प्रसन्नता जाहिर की कि इससे उनका एक एक्सपोजर होगा, उन्हें एक अनुभव होगा कि कैसे ये लोग काम करते हैं और कैसे हम इसको। मैं आगरे में था तो वहाँ मैंने देखा 10 बच्चे, एक व्यक्ति जो नक्काशी का काम कर रहा था उसके चारों ओर घेरे हुए थे और उसमें 5-6 विदेशी थे और वो सीख रहे थे कि कैसे काम कर रहे हैं। और वास्तव में ये एक ऐसी पहचान की दिशा का कदम है कि हम जिसको एहसास कर सकते हैं कि इसको कैसे आगे बढ़ाया जाए। आपको ध्यान होगा कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी लेह गए थे और लेह पर जाकर उन्होंने अपनी बात कही थी, हमको भी लगा, और उन्होंने पश्मीना के संवर्धन की बात वहाँ की थी। ये एक ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ है। आपको ध्यान होगा कि सरकार बदलते ही बहुत सारे विदेशों के लोग देश में आने लगे, ऐसे यूनिक्लो के लोग आए थे यहाँ पर, उन्होंने पश्मीना की बात की थी और उनकी डिमांड थी कि एक ऐसी चीज़ है कि जिसकी पहचान देश के बाहर दुनिया में अच्छी है। वहाँ पर जो घोषणा करके आए थे माननीय प्रधानमंत्री जी, 8 तारीख को ही हम अपने विभाग के लोगों के साथ वहाँ जा रहे हैं और वहाँ पर कैसे इस क्षेत्र को आगे बढ़ाया जाए और वहाँ पर पश्मीना के संवर्धन के लिए और जिस ढंग से हम लोग काम कर रहे हैं उसकी हम घोषणा 8 तारीख को वहाँ पर करेंगे। और वहाँ पर लगता ये है कि आप जो लोग जानते हैं कि किस ढंग से पश्मीना का काम होता है वहाँ पर जो लगता है, तो 30 करोड़ रुपया प्रारंभिक रूप से वहाँ पर खर्च करने का हम लोगों ने मन बनाया है और उसकी शुरुआत हम इस 8 तारीख से ही हम करने जा रहे हैं। एक साथ और है, जम्मू कश्मीर के अंदर निफ्ट की घोषणा की हुई है। अमूमन ये होता है कि 50% हम खर्च करते हैं, 50% राज्य के लोग खर्च करते हैं जहाँ पर सीमावर्ती राज्यों के लोग होते हैं, पर कश्मीर को हमने विशेष रूप में लिया है और वहाँ पर 90% केंद्र सरकार खर्च करेगी, 10% कश्मीर के लोग खर्च करेंगे और ये कार्य तुरंत ही प्रारंभ होने जा रहा है। आप सबके ध्यान में होगा, बताया भी कि माननीय वित्त मंत्री जी ने 8 मेगा क्लस्टर्स की घोषणा की थी। 8 में बनारस पहले से ही काम कर रहा है, बनारस के अंदर हमारे माननीय सचिव महोदय भी गए थे और वहाँ पर एक बड़े पैमाने पर हम इस काम को करना चाहते हैं। एक सांस्कृतिक संकुल नाम का स्थान है, हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को कहा कि ये स्थान आप हमको दे दीजिए, हम इस पर अर्बन हार्ट और सारी प्रक्रिया शुरू करेंगे। उन्होंने इस पर सहमति दी है और अपने कैसे प्रयास हो सकता है, क्योंकि वो एक ऐसा स्थान है, हमें देखने के बाद लगा कि इस पूरे पूर्वोत्तर जो राज्य मतलब क्षेत्र है उन सारे जिलों का केंद्र बन सकता है और बनारस एक ऐसा केंद्र बन सकता है कि जहां पर उस पूरे क्षेत्र के लोग उस काम के लिए आ सकते हैं। तो मैं सांस्कृतिक संकुल में जो शुरुआत करी है उसके हिसाब से काम प्रारंभ वहाँ पर करके आए हैं और मुझे लगता है कि वो एक बहुत ही अच्छा कदम होगा। उस सांस्कृतिक संकुल को जिस ढंग से आगे बढ़ावा देने का हम लोग काम कर रहे हैं तो फिर हमें लगता है कि एक सही कदम होगा। एक सन 2000 में टेक्सटाइल पॉलिसी बनी थी, उसके बाद में अब बहुत परिवर्तन हो गया, कई राज्यों ने बहुत ही अच्छे अच्छे अपने सुझाव दिए, परिवर्तन भी कर लिया और अपनी अलग से पॉलिसी बना ली। तो हमने श्री अजय शंकर जी से आग्रह किया था, उन्होंने एक मसौदा हमको तैयार करके दिया था, वो अभी कुछ दिन पहले ही हमने नेट पर डाला है और सारे देश भर में
आग्रह किया है कि अपने सुझावों से हमको अवगत कराएं, क्योंकि अब बहुत टेक्सटाइल पॉलिसी में बहुत परिवर्तन की आवश्यकता है हर रूप में, मतलब किस ढंग से हम कैसे, और हमारा लक्ष्य बहुत बड़ा है। अब अगर इस बार हमने, हमारा एक्सपोर्ट 39 बिलियन डॉलर्स का है, तो कैसे 24-25 में हम इसको 300 बिलियन डॉलर तक ले जाए, इस लक्ष्य को लेकर हम आगे चल रहे हैं और हमको एक अच्छी दिशा भी इस दिशा में मिल भी रही है, हम उसके हिसाब से काम कर रहे हैं। तो अभी उसी को ध्यान में रखते हुए और अन्य बातों को लेकर हम लोगों ने अभी पीछे 24 तारीख को, इसी महीने की 24 तारीख को पूरे देश भर के टेक्सटाइल मंत्रियों को दिल्ली बुलाया था और उनके सुझाव लिए थे। एक दिन की हमने पूरे दिन की कॉन्फ्रेंस की थी और हमको आपको बताते हुए बहुत ही प्रसन्नता हो रही है, 25 राज्यों के प्रतिनिधि आए थे और उसमें 16 राज्यों के टेक्सटाइल मिनिस्टर आए थे और सबने इस बात को बहुत पसंद किया, सबने अपने विचार दिए और सबने बहुत सारी नई जानकारी दी और समय समय पर आकर, तो मैं ये एक अच्छा शुरुआती कदम मैं बता सकता हूँ कि वास्तव में ये एक इस ढंग से शुरुआत हो रही है कि आज लग रहा है पूरे देश के राज्यों को कि टेक्सटाइल को अगर ध्यान से लिया जाए तो हम इसको अच्छे ढंग से बढ़ा सकते हैं और अपने देश के अंदर इंडिजीनियस उत्पादन भी बढ़ाकर इस काम को आगे ले चलकर जाने का काम कर सकते हैं। अभी जैसा मैं शुरू में कह रहा था, निफ्ट एक बहुत ही हमारे लिए गर्व का संस्था है, जहाँ भी हम जाते हैं निफ्ट को लोग बहुत ही प्रसन्नता से ध्यान देते हैं और निफ्ट की लोग तारीफ करते हैं। इसकी क्वालिटी कैसे मेंटेन रहे, इसको हम कैसे आगे बढ़ाने का काम करें, अभी हमने कल ही बोर्ड ऑफ गवर्नर जो निफ्ट के हैं उन सबको बुलाकर उनसे परामर्श करने का फैसला लिया है कि हम उनसे बात करें कि इसको कैसे और आगे बढ़ा सकें। देश के अंदर 16 निफ्ट काम कर रहे हैं और कई स्थानों पर लोग डिमांड भी कर रहे हैं, तो वास्तव में इसकी प्रतिष्ठा बनी रहे और इससे जो बच्चे निकल कर आए वो अपने समझदारी के ऊपर, अपने काम के ऊपर गर्व कर सकें कि ऐसे संस्थान से पास होकर आए हैं जिसकी देश और दुनिया के अंदर पहचान है, तो उसके हिसाब से हम काम कर रहे हैं। निफ्ट में अब रिसर्च का काम भी होने लगा है, अभी शुरुआत में ही मैं गया था, यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स भी शुरू हो गए निफ्ट में, तो इसको और अच्छे ढंग से आगे बढ़ाने का हम लोग काम कर रहे हैं। अभी हमने हैंडीक्राफ्ट के द्वारा काम शुरू किया था बनारस में, बरेली में और दिल्ली में। मैं दिल्ली में जब आते आते आया था तो यहाँ पर पोटर व्हील्स हमने कुम्हार प्रजापति लोगों को दिए थे, बिजली चालित, और कुछ यंत्र भी दिए थे, टूल किट्स, तो वो हमने दिल्ली में दिए और फिर अभी कुछ दिन पहले बरेली में वितरित किए और अभी हम परसों बनारस में वितरित करके आए हैं। अब लोगों की डिमांड बढ़ रही है, लोगों को लग रहा है कि पोटर व्हील एक बहुत बढ़िया चीज़ है, ये वो व्यापार है, वो व्यवसाय है, लोग इतने अच्छे ढंग से बनाते हैं, क्वालिटी भी अच्छी बनती है और लगता भी है कि क्वांटिटी भी सही है और लोग इस दिशा में आना चाहते हैं, पढ़े लिखे लड़के। एक लड़की से हम मिले जो ग्रेजुएट थी और इस काम में थी, क्योंकि पोटर व्हील आप लोगों ने देखे होंगे, अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा ये एक अच्छा कदम है। तो हमारा मंत्रालय इस दिशा में प्रयासरत है और कैसे हैंडीक्राफ्ट को हम आगे बढ़ाकर काम कर सकें, इसके हिसाब से हम सब लोग काम कर रहे हैं। जैसा शुरू में मैंने कहा था, बुनकरों की संख्या कम हो रही है, पर अब मुझे लग रहा है कि मैं अपने ज़िले में ही देखता हूँ, हमारे ज़िले में बुनकर कार्ड 20,000 थे, पर अब जब हमने प्रयास करा, क्योंकि हमने जो हमारे इस समय हैंडीक्राफ्ट का डीसी काम देख रहे हैं वो गई थी वहाँ पर, जब गांव में जाकर, गांव के घरों घरों में जाकर उन्हें देखने का काम करा तो उन्हें लगा कि हाँ वास्तव में एक अच्छे ढंग से काम हो रहा है, पर उन्होंने हमको रिपोर्ट दी कि 1.5 लाख लोग आपके यहाँ कार्ड बनवाना चाहते हैं, ये नंबर आगे बढ़ेगा। और हमें आश्चर्य हुआ कि हमारे सेक्रेटरी साहब ने एक मीटिंग बुलाई, आपने कहा कि भाई सेरिकल्चर की एक मीटिंग बुलाएंगे और वास्तव में वे महिलाएँ आईं जो शायद पहली बार दिल्ली आई होंगी, करीब 60-70 महिलाएं आई थीं, बिल्कुल आर्टिजन थीं, और यहाँ पर एक उनका पूरे दिन का हमने जो कार्यक्रम करा वो अपने आप में आश्चर्यकारी था और सबको सम्मानित किया उन महिलाओं को सेरिकल्चर में, तो लगा कि ये एक वो क्षेत्र है जिसको हम जितना आगे बढ़ाएंगे उतना कम है। तो मैं इतने थोड़े समय में अपने मंत्रालय के बारे में जो थोड़ा बहुत जान सका उसके हिसाब से मैंने आपसे बात की है, तो मेरा आपसे आग्रह है कि आपके कोई सुझाव हो तो मुझको बताएं, नहीं तो हमारे पांडा जी अगर कुछ बताएंगे इसमें बढ़ाना चाहेंगे तो उनका स्वागत है। पर मैं इन्हीं शब्दों के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और आग्रह करता हूं कि आप कुछ। नाउ द फोरम इज ओपन फॉर क्वेश्चंस एंड आंसर्स, या प्लीज। सर मैं दीपाली हूं सीएपीसी आवाज से।
आपने कुछ दिन पहले ही सिडबी के साथ मिलकर टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए एक वेंचर कैपिटल फंड का ऐलान किया था कि जल्द ही उसकी शुरुआत करने जाएंगे, तो उस दिशा में अभी तक क्या कदम उठाए गए हैं और किस तरह से ओवरऑल वो लोग जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, जो छोटे मझोले कारोबारी हैं, उनको किस तरह से वित्तीय सहायता आप लोग दे रहे हैं? वित्तीय सहायता देने का एक सिस्टम है और हमें लगता है कि अगर बड़ों को भी हम लाभान्वित करते हैं तो छोटों को भी करते हैं, और हमने ये कोशिश की है कि हमारे मंत्रालय से किसी को शिकायत ना मिले, और हम इस कोशिश में, जैसे सिडबी से आप बात कर रहे हैं, सिडबी से हमने बात की, तो मैं दो तीन विषयों को लेकर बैंक के लोगों को बुलाकर बात कर चुका हूँ, क्योंकि अक्सर अब सुनने में आ रहा है कि बैंक से परेशानी ज़्यादा हो जाती है और बैंक की परेशानी की वजह से फिर हर तरफ समस्या सामने आती है, तो हम शुरुआत कर रहे हैं और हमारी कोशिश ये है कि शिकायत का मौका ना मिले, क्योंकि छोटा व्यापारी अगर काम करता है और उसे एक बार भी दो तीन महीने का उसे अंतर पड़ गया तो फिर वो अपने व्यापार में पीछे रह जाता है। आप बता पाएंगे कुछ? हमारा जो कार्यक्रम है इसमें इंस्टीट्यूशनल फाइनेंस बैंक लोन का एक बहुत ही बड़ा भूमिका है, तो मैं बोलता हूँ हमारा जो क्षेत्र है, जो मंत्री माननीय मंत्री जी ने बताया, मुख्यतः दो भागे, एक है अनऑर्गेनाइज सेक्टर, हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट जूट दिस थिंग एंड अदर इज द ऑर्गेनाइज सेक्टर। ऑर्गेनाइज सेक्टर में पावर लूम टेक्सटाइल मिल इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल पार्क ये सब आता है। जो सबसे नाजुक कड़ी है वो है हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट जूट का बारे में। उसमें आप जो बताए, हम लोग अभी सारे स्टेट गवर्नमेंट को लिखे हैं कि जो हमारे बुनकार हैं उनको, यह तो दो रास्ता है, एक तो उनको इकट्ठा किया जाए प्राइमरी सोसाइटी के माध्यम से, जहाँ कई जगह प्राइमरी सोसाइटी संभव नहीं है, वही बुनकर का घर में से जो पढ़ा लिखा है, आजकल सब लोग पढ़े लिखे हैं, ग्रेजुएट बन गए, उनको ये नहीं कि चाय का दुकान किए, वो फिर वही बुनकर का जो बिजनेस उसी में आए। और आपको ये जानकर खुशी होगी कि हमारा दो कॉरपोरेशन है, एक है नेशनल बैकवर्ड क्लास फाइनेंस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो कि सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट मंत्रालय के अधीन है, दूसरा है माइनॉरिटी डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो कि माइनॉरिटी अफेयर्स मंत्रालय के अंदर है। और हमारे जितने बुनकर है वो तो आइदर दे आर बैकवर्ड क्लास और दे आर माइनॉरिटी। तो मैं चीफ सेक्रेटरी साहब सब सारे स्टेट को लिखा हूँ कि उनका जो कॉरपोरेशन का स्कीम है इसमें 10 लाख तक टर्म लोन आसानी से मिला जा सकता है, तो ये रास्ता है। तो हम लोग कोशिश करें कि सब लोग को इकट्ठा करके बेस्ट वे इज टू गो डाउन टू द स्टेट लेवल एंड मेक इट हैपन एट द स्टेट लेवल। तो ये जो स्कीम है वी हैव ऑलरेडी सेंड कॉपीज टू ऑल द चीफ सेक्रेटरी कि नेशनल बैकवर्ड क्लास फाइनेंस कॉरपोरेशन, नेशनल माइनॉरिटी फाइनेंस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन का जो स्कीम है उसमें, उनमें से जो वीवर हु आर फ्रॉम द बैकवर्ड क्लास फैमिली माइनॉरिटी क्लास फैमिली उनको आप वहाँ से लोन दीजिए एंड वील प्रोवाइड देम ऑल नेसेसरी टेक्निकल असिस्टेंस। आप जो बताए रिगार्डिंग दिस सिडबी का जो है, वी आर ऑल्सो इन टच विद देम दैट हु रिक्वायर स्लाइटली मोर अमाउंट ऑफ लोन दे विल गो टू द सिडबी थिंग। सो वी आर इन टच विद ऑल टाइप्स ऑफ बैंक फॉर मीटिंग द रिक्वायरमेंट ऑफ द एंटरप्रेन्योर्स। संतोष जी, पीछे एनटीसी ने दो मिल्स को बेचा था और उससे 2000 करोड़ के करीब पैसा आया था महाराष्ट्र में। हमारा ये सोचना था कि वो पैसा आने के बाद में एनटीसी की जो बर्बादी है शायद बच जाएगी, उसके ऊपर आपका क्या कहना है क्योंकि आप मंत्री हैं? और दूसरा, 6300 करोड़ रुपए बुनकरों को दिसंबर 2012 में दिया गया था उनकी अपलिफ्टमेंट और मॉडर्नाइजेशन के लिए, तो उसके ऊपर क्या प्रगति हुई, क्या सरकार कुछ इस पर बता पाएगी? अभी एक तो हमने मन ये बनाया है बेचना नहीं है, और ना जो विज्ञापन हमें अब आगे नहीं बेचना है, और जो पैसा है ना जो पैसा है उसमें हमारी जानकारी के हिसाब से कुछ जमा है, तो हम उसका सही निस्तारण करें। और माननीय प्रधानमंत्री जी को भी हमने कहा था, अब उसमें कई बातें धीरे धीरे आ रही हैं। एक हिंदू मिल है, हिंदू मिल चूँकि मैं बोलना नहीं चाहूँगा क्योंकि चुनाव घोषणा शुरू हो गई है, तो हमारा मानना यह है कि इस महीने के बाद आपको कोई ना कोई ऐसी जानकारी मिलेगी, आप संतुष्ट होंगे, इतना ही मैं आज की तारीख में कह सकता हूँ। इसके आगे कहना, चुनाव को मद्देनज़र कहना उचित नहीं है। बनारस में जो 6300 करोड़ रुपया दिया गया था दिसंबर 2012 ना, बनारस में ना बनारस में अनाउंसमेंट करा था ना,
माननीय प्रधानमंत्री ने पूरे देश के लिए घोषणा की थी, वो खाली प्रॉपर एक क्लस्टर के लिए की थी। ना ना 6,300 करोड़ पूरे देश के लिए नहीं था वो, उनका लोन बेबर था और लोन बेबर उन सबका हुआ था, और नए सिरे से पर जैसे ऋण माफी पहले नहीं हुई थी वैसी इनका आर्टिजन्स का जो बुनकरों का लोन बेबर था। तो पूरे देश के अंदर कहा यह गया था 10,000 करोड़ के आसपास ऋण माफी हो रहा है, तो टुकड़ों में शायद 6,300 करोड़ रहा होगा, मुझे इसकी पूरी जानकारी नहीं है। तो वो उन स्थानों पर ऋण माफी के बाद नए सिरे से फिर ऋण मिलना शुरू हुआ था। जो आपने जैसे बताया ये जो बुनकर के लिए जो योजना था दैट वाज रिगार्डिंग द लोन वेवर, हमारा स्टेट में अपेक्स सोसाइटी है और गांव के लेवल पे प्राइमरी सोसाइटी है, ये दोनों का जो रिहैबिलिटेशन स्कीम में दिस स्कीम वाज अनाउंस्ड एंड द टोटल प्रोविजन वाज टू अबाउट असिस्ट अबाउट 65,000 वीवर्स बट एन एक्सपेंडिचर ऑफ अबाउट 1,100 crores। तो दिस इज एक्चुअली हैज मेड द अपेक्स वीवर सोसाइटी एंड प्राइमरी सोसाइटी वो जैसे ऋण माफी हुआ था वैसे ये हुआ था, ये उसे नहीं मिला था जो बुनकर था उनके खाते में ट्रांसफर हुआ था पैसा। सो आई हैव अ फॉलो अप क्वेश्चन, दिस इज मालविका जैन फ्रॉम सीएनबीसी। One is related to NTC itself. You know, there is a view that the Modi government has taken that all underutilized and unutilized assets should be effectively used by corporations and other autonomous bodies which are directly linked to ministries. So companies such as Air India and BSNL have already started moving in that direction, wherein land and other infrastructure facilities which are lying vacant are either being sold or rented out. So is that a proposal that the Ministry of Textiles is also looking at, wherein several organizations connected to you which are not profitable at this stage could be turned into a profitable self-sustaining enterprises? And the second question that I have... Maybe one question, then we'll come back. Huh? Okay. We'll come. Let others have a chance. Yeah? I think the issue that you mentioned is a very important and a topical one. Our ministry thinking is that the textile mill which have got land, we are in the process of documenting that thing and first to assess that whether there is any legal problem or not. You know, number of cases, number of instances, there are court cases. So unless and until those sub judice matters are settled down, we will not be able to go forward. And the thinking is that once we are clear, first thing is that we should stop all type of encroachment so that we are in command and control of the land. And another issue come is that most of the land is leased by the state government. So unless that a leased arrangement changes, it will not be possible to dispose of the land. What Honorable Minister just mentioned, he had a discussion with the Honorable Chief Minister of Uttar Pradesh, and Uttar Pradesh government has tentatively in principle agreed that they would help us in disposal of the land by changing the lease conditions. And then we'll go forward. In fact, our thinking prima facie is like this, that whichever is located in very prime places, maybe we will go for raising showrooms so that our handloom handicraft products get sold. You know, it would be of interest to you that our Central Cottage Industries Corporation, out of 87 around crore of turnover, the Delhi Janpas room fetches over 62 crores. So that is the potential. The main point is that if we are able to locate the showroom at a particular place, then we'll be able to, you know, get more clientele, and you know, with that we will give a very big boost to the sale of the handloom handicraft product. So that is one part of it. Second part is wherever it is possible, we'll try to modernize the existing sick mills by induction of new machinery, new manforce. And you know, the point is that the apparel and garment sector is a vast opportunity which is yet to be exploited. So you know, the trend would be to go that side, and details we have to work out. Yeah, please. Sir, Roopshree from PTI. You had written to the Prime Minister on including Paloom sector workers and Handloom sector workers, all workers under the textile industry, into NREGA. I wanted to know what is the government's stand in this regard. हम तो आपकी बात, हम तो सहमत हैं, हमने माननीय प्रधानमंत्री जी को लिखकर भेजा है, पर ग्रामीण विकास मंत्रालय, मैंने टेक्सटाइल मिनिस्टर्स की मीटिंग बुलाई थी, हर मंत्री ये चाहता है ये होना चाहिए, पर अब इसमें कुछ डिफ़िकल्टीज नज़र आ रही हैं। पर हम समझते हैं, हम जो कह रहे हैं वो बात मन से सब लोग चाहते हैं, मनरेगा के बारे में सबकी राय है क्या कि किस ढंग से काम कर रहा है,
हम चाहते हैं कि इसमें हमको हमको सफलता मिले और हम आने वाले समय में जल्दी आपको बताएं कि टेक्सटाइल के साथ चाहे किसी रूप में भी हो मनरेगा को जोड़ना चाहिए, किसी रूप में भी, चाहे हेल्थ में हो, चाहे इंश्योरेंस में हो, चाहे पढ़ाई में हो, किसी रूप में भी मनरेगा के साथ अगर ये जुड़ेगा तो निश्चित रूप से इसका लाभ रहेगा और इसका हम एक सही लाभ उठा पाएंगे। पर जो स्ट्रेटजी है उसके तहत अभी तो हम तत्काल घोषणा नहीं कर सकते। ये ग्रामीण विकास मंत्रालय का मामला है, वो ही इसके बारे में बात करेंगे, पर अभी एकदम मना हमको नहीं किया है, अभी हमको मना नहीं किया है। हम लगता है कि उसके बाद में हमको सफलता मिलेगी ऐसा हम मानते हैं। सर संतोष पाठक समाचार प्लस चैनल से, आपने उत्तर प्रदेश का जिक्र किया, बनारस और वहाँ पे बुनकरों की समस्या, इन सब चीजों को लेकर अखिलेश यादव का धन्यवाद भी दिया। कौन कौन से ऐसे सेक्टर है या कौन कौन से ऐसे प्रोजेक्ट है जिसमें आपको उत्तर प्रदेश सरकार मदद कर रही है और आपको लगता है कि जल्द से जल्द आप पूरा कर पाएंगे उत्तर प्रदेश सरकार के सहयोग से? मैं चूंकि राजनीतिक बात नहीं कर रहा हूँ, मुख्यमंत्री ने जिस ढंग से बात की, सांस्कृतिक संकुल बनारस की हमने उनसे जब बात की तो उन्होंने अपनी रुचि दिखाई। वो ये भी चाहते थे कि फर्रुखाबाद में टेक्सटाइल पार्क खुले, एप्लीकेशन आई भी थी, उसमें कुछ कमियां हैं, हमने सुधारने की बात हम करेंगे। उन्होंने दो तीन बातें और बताई, बाद में हमने जानकारी की तो मुझे लगा कि उन्होंने होमवर्क किया था और उसकी सही जानकारी थी। सीतापुर और शाहजहाँपुर जिला दरी उद्योग के लिए बहुत अच्छे हैं और इसमें एक बहुत बड़ा काम होता है, तो वो दरी का एक संकुल बनवाना चाहते हैं वहाँ पर, हमें लगा ये एक अच्छी बात है। अब जैसे सहारनपुर में लकड़ी का काम होता है, मुरादाबाद पीतल नगरी है पर इसको और आगे हम बढ़ा सकते हैं, भदोही मिर्ज़ापुर में कालीन का काम है और कालीन के काम में बहुत अच्छी संभावनाएँ हैं और हमने उनसे मिलकर तय करा कि जो दुष्प्रचार हम लोगों के लिए लोग करते हैं उसको कैसे हम रोकने का काम करें। और जब मैं यहाँ पर आगरे में गया तो मुझे लगा कि आगरे को तो जितना हम आगे जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे उतनी ज़्यादा अच्छी संभावनाएं रहेंगी। उन्होंने हमको, अब जैसे मैंने उनसे BIC और NTC की बात की तो उन्होंने, मुझे लगा कि जो 15 साल से जो बात अटक रही थी उन्होंने बहुत ही पॉजिटिव रवैया दिखलाया और अनुकूलता व्यक्त की। पर यह है कि हमने भी उनसे कहा कि आपको इसके अलावा और आगे जहाँ रहता है, जो कुछ बातें मैंने आपको बताई हैं। अब जैसे फिरोजाबाद है, फिरोजाबाद एक छोटा प्लेस है, उन्होंने कहा भाई चूड़ी उद्योग है, मैंने कहा कि हम इसको हर रूप से आगे ले जा सकते हैं, आप इसको आगे बढ़ाने का काम करिए, आप सहयोग करिए, वहाँ पर सुविधाएं दीजिए, क्योंकि जो बात मैं कहना नहीं चाहता हूँ, मैं चाहूँगा कि इसे गलत रूप में ना छापा जाए। सब जगह समस्या बिजली की आती है, हम उसके ऊपर अभी कोई टिप्पणी करना नहीं चाहते हैं, पर उनकी बहुत ही पॉजिटिवनेस हमको इसमें नज़र आई। उत्तर प्रदेश के हम जो छांट रहे हैं तो हमें लगा कि उत्तर प्रदेश में 10-15 ऐसे स्थान हैं कि जो इस रूप में हम विकसित कर सकते हैं और आगे बढ़ाने का काम कर सकते हैं। गंगवार जी, मैं स्तन वर्मा हूँ कमी समाचार से। टेक्सटाइल पार्क और मेगा टेक्सटाइल पार्क की बात हो रही है, लेकिन दिल्ली से बिल्कुल सटा एक उत्तर प्रदेश का जिला है हापुड़, यहाँ टेक्सटाइल सिटी की योजना बरसों से आधा मिनट की पड़ी है, वो केंद्र सरकार की योजना है। टेक्सटाइल सिटी, जी जी, बताएंगे किसी को, भेजिए, हम रुचि है हमारी, आप भेजिए। अभी 13 टेक्सटाइल पार्क का हम अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं, एप्लीकेशन इनवाइट कर रहे हैं, कोई आए तो हम कहते हैं अप्लाई करिए आप तुरंत। इसमें मतलब हम जानकारी है कि जैसे आप गाजियाबाद से आगे जाएंगे आप, तो आगे जाते ही आपको एक बहुत बड़ा क्षेत्र मिलेगा। आप रेल से आप जाएंगे तो बिल्कुल सड़क किनारे जमीन पर बहुत सी चीज़ें सूखती मिलती हैं, सारी बातें हैं। त्रिपाल का एक बहुत बड़ा काम है उस क्षेत्र में, हाँ पिलखुआ, वहाँ से जाएंगे तो। पर यह है कि इसके लिए ग्रुप बनाकर आना पड़ेगा ना, हम आपकी बात से सहमत हैं पर आज इस बात की आवश्यकता है और हम इन्वाइट करते हैं। ये बहुत बड़ा क्षेत्र है, इस क्षेत्र में कहीं कोई कमी नहीं है और हमें लगता है कि हम जितना इसमें डीप जाएंगे सहयोग करेंगे और हमारा मंत्रालय अब सहयोगी का काम करेगा। हमारे मंत्रालय में अगर आप कमी नज़र आए तो आप लिखिए, हमको बताइए, हम एंटरटेन करते हैं, आपको इनवाइट करते हैं, आप हमारी कमी हमें उजागर करिए। जी सर। सर, जस्ट वांटेड टू अंडरस्टैंड ऑन द पॉलिसी ऑफ सेल ऑफ लैंड, आर यू गोइंग टू कंटिन्यू इट और इज इट बीइंग गिवन अप? क्या क्या, व्हाट सेल ऑफ लैंड ऑफ मिल्स, NTC एंड जमीन नहीं बेच रहे हैं, जमीन नहीं बेच रहे हैं, जमीन बेचना तो दर्द सिर का काम है बहुत। प्लीज आस्क योर क्वेश्चन।
सर एक अभी हाल ही में नरेंद्र मोदी जी ने एक बड़ी योजना महत्वाकांक्षी योजना को लॉन्च किया और आप वो अमेरिका में हैं, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आपकी मिनिस्ट्री क्या उस पर उनके प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है, किस तरह से काम कर रही है, और सिंगल विंडो क्लियरेंस की भी बात हुई है तो उस पर किस तरह से इनिशिएट किया जा रहा है आपकी मिनिस्ट्री से? नहीं, वास्तव में जो उन्होंने मेक इन इंडिया की बात की है तो हम तो उसको फॉलो करते हैं और हम उसमें सहमत हैं, और 24/7 की बात अभी हमने कहा था, और विंडो सिंगल विंडो क्लियरेंस की बात हम आपकी बात से बिल्कुल सहमत हैं, और जहाँ कहीं भी ये देरी होती है, जहाँ कहीं भी समस्या होती है, तो पर हमारे देश में कोई उद्योग क्यों लगाने आएगा? पर दिक्कत ये है कि हम तो हर बात से सहमत हैं, तालमेल राज्य सरकार का भी चाहिए। अब इसमें दिक्कत क्या होती है, एक दिन हमको सवाल करा कि साहब आप सारे काम गुजरात में कर रहे हो, हैदराबाद में क्यों नहीं कर रहे हो? हमने गुजरात में सारी सुविधाएं मिल रही हैं, हैदराबाद में नहीं मिल रही हैं। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, हम आधारित हैं राज्य सरकार से, अगर राज्य सरकार की इच्छा शक्ति सही है तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है। सर मैं विनीत हूँ, मैं थोड़ा इसमें हमारे माननीय मंत्री जो बताए थोड़ा उसको सप्लीमेंट करना चाहता हूँ। आप देखिए हिंदुस्तान एक बहुत ही बड़ा सा देश है, और हर देश हर प्रांत में जो उद्योगी है उनका जो लेवल एंटरप्रेन्योरशिप दैट इज़ डिफरेंट। देखिए जैसे वेस्टर्न इंडिया है, स्टेट्स लाइक महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, देयर एंटरप्रेन्योरशिप इज मच हायर, इट बिकम मच ईजियर समथिंग टू कम अप। व्हेन यू सी दी नॉर्थ ईस्ट, व्हेन यू सी दी ईस्टर्न इंडिया, सो there is little bit of you know more support is required. So what we are trying to do under the leadership of minister sahab and also as per the guidance of the honorable prime minister is to forge the alliance with the state government and central government. Together we should try to help the entrepreneur, give more support in the areas which has not come up, so that we establish a equal distribution of industries all over the country. You know, that is the thing, because our basic objective is to tackle the problem of unemployment, poverty, and increasing the GDP and providing employment has been the major emphasis. There we need all of your support. Sir, मैं विनीत हूँ ETV News से। सर मैं ये जानना चाहूँगा, अभी आपने कहा कि जो कालीन उद्योग में जुड़े हुए बच्चे भी काम करते हैं, जो ट्रेडिशनल तौर पर काम करते हैं, क्या लेबर लॉ में कुछ रिफॉर्म करने की बात हो रही है, क्या उन्हें चाइल्ड लेबर नहीं माना जाएगा? नहीं, लेबर लॉज में परिवर्तन हो उसकी शुरुआत हो गई है। मैं बरेली का रहने वाला हूँ, हमारे यहाँ 2-3 ऐसे उद्योग हैं, जैसे एक माझा उद्योग है, परिवार के बच्चे काम करते हैं, जरी जरदोजी का उद्योग है, परिवार के बच्चे काम करते हैं, और जो अभी मैंने एक बात कहा था कि बच्चे काम करते हैं तो बच्चों की उंगलियाँ पतली हो जाती हैं और लंबी हो जाती हैं, वो उससे सीखते हैं और उनसे फाइननेस आती है। इसको चाइल्ड लेबर नहीं माना जा सकता अगर मेरा बेटा इस काम को कर रहा है, अगर मैं किसी को हायर करके रखूं तो वो चाइल्ड लेबर हो सकता है, इसमें अंतर है। मुझे नहीं लगता कि 5 साल का 6 साल का बच्चा जो है कहीं बाहर से आकर काम करेगा, ऐसा नहीं है, पर दुर्भाग्य है कि हमारे बारे में लोग गलत तस्वीर रखते हैं। मैंने खुद देखा, मैं देखता हूँ, हमारे यहाँ करीब 4-5 लाख से अधिक लोग नंबर्स इस काम में लगे हैं, और घरों के अंदर आप जाइए तो आपको देखेगा कि बेटे बेटियां सब इस काम में लगे हैं, इस काम में काम कर रहे हैं। उनके लिए अब स्वास्थ्य की बात भी है, स्कूल की बात भी है, स्कूल के टाइम से निकल कर घर में आकर वो काम करते हैं, घर की आर्थिक स्थिति को सुधारने का काम भी करते हैं और हुनर भी सीखते हैं। तो मैं ऐसा मानता हूँ कि इसको दूर करना पड़ेगा। अब आप मुझे ये बताइए, अगर जापान के अंदर साल भर के बच्चे को तैराकी सिखाना शुरू कर दें तो इसको आप किस श्रेणी में लोगे? आप जिमनास्टिक सिखाना शुरू करते हैं तो उसे किस रूप में लोगे? आप साल भर के बच्चे से ही शुरुआत करा देते हैं, और जब 10 साल के बच्चों को आप तैराक बनवाओगे या जिमनास्ट सिखाओगे तो वो कुछ नहीं सीखेगा। हमारा मानना यह है कि दुष्प्रचार है हमारे खिलाफ, कहीं भी चाइल्ड लेबर इस ढंग से मैं जिस इलाकों में देखता हूँ कहीं भी कोई चाइल्ड लेबर काम नहीं करता है। अपने बेटे से लोग जरूर काम कराते हैं, अपनी बेटी से जरूर काम कराते हैं, पर चाइल्ड लेबर मुझे नहीं लगता है। जो कुछ सुनियोजित तरीके से हमारे देश की चीजें दुनिया के अंदर उनको दूसरी दिशा मिले, इसकी लोग चिंता में काम करते हैं। माननीय ये बताएं कि भागलपुर के रेशम के उद्योग की चर्चा आपने नहीं की। दूसरी बात, जितने उत्तर प्रदेश में जिन जिन इलाकों के नाम आपने लिए हैं,
सीतापुर वगैरह, उत्तर प्रदेश में, पूरे उत्तर प्रदेश में पावर सप्लाई की क्या हालत है, इससे आप अनभिज्ञ नहीं होंगे शायद। तो क्या लगता है आपको कि आपकी सारी योजनाएं वहां इतनी जल्दी पनप पाएंगी बिना पावर के? भागलपुर नाम मैंने नहीं लिया, पर ऐसा नहीं है, मेरी हर राज्य से बात हो रही है और हम तलाश कर रहे हैं, ऐसे सेक्टर्स को तलाश कर रहे हैं। मतलब रांची की हम बात कर रहे हैं, हर तरफ हम जा रहे हैं। मैं अभी हर तरफ जाना चाह रहा हूँ। मैं अभी 4 दिन पहले जोधपुर गया था। मैं कोशिश कर रहा हूँ सब जगह जाकर प्रैक्टिकल जानकारी ले, और कई क्षेत्रों के सांसद रुचि ले रहे हैं। झारखंड और बिहार के सांसद भी अपने क्षेत्र की रुचि लेकर जानकारी दे रहे हैं, एक पूरा मैप बना करके। आप जो कह रहे हैं बात दुरुस्त है, सवाल एक उसका नहीं है। हम जिस राज्य में भी जाते हैं, मतलब तेलंगाना के भी लोग मिलते हैं, आंध्रा के भी लोग मिलते हैं, बात सही है। पर जो आपने कहा बिजली, अब बिजली के बारे में, बिजली राजनीतिक मुद्दा हो जाएगा, इसलिए मैं बोलना उचित नहीं समझता हूँ। बिजली एक दिन में पैदा नहीं होती है। आज अगर हम तय करें बिजली मिलेगी तो भी कम से कम 3 साल लगेंगे। न बिजली की बात तो संख्या तो उसका बड़ा है, ये बिजली मंत्री साहब बात करिए। और खरीदना चाहें तो बिजली हम जितनी चाहें उतनी बिजली खरीद लें। न कोऑर्डिनेशन मुख्यमंत्री से है, मुख्यमंत्री को बिजली की बात कह के आए हैं। मुख्यमंत्री बिजली के बारे में बहुत बोलते हैं, इसलिए हम जानबूझकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के शब्दों को बोलना नहीं चाहते हैं। हम इतना ही कहना चाहते हैं कि अगर इच्छा शक्ति है और अगर 2017 में परिवर्तन होगा तो आपको फिर ये समस्या नहीं मिलेगी। मेक इट द लास्ट क्वेश्चन प्लीज, लास्ट लास्ट। ये क्या नाम है, एनटीसी की मिलों को आप रिवाइव करेंगे? नहीं ऐसा ना, और कब तक करेंगे? इस समय आप जाकर देखिए, आप कानपुर में जाकर देखिए इन मिलों का हाल बहुत जबरदस्त। मैंने मुख्यमंत्री को जब ये कहा कि सरकारी अधिकारियों ने अनधिकृत कब्जा किया हुआ है, बोले हाँ मुझे मालूम है, हटाना पड़ेगा। बिल्कुल प्राइम लोकेशंस पर हैं और अब वो सब खत्म, मतलब कोई हम चलाना चाहें तो भी मुश्किल है। इसका कोई ना कोई वे आउट, कोई सलूशन निकालेंगे और ऐसा रास्ता निकालेंगे जिससे कि आप लोगों को शिकायत का कम से कम मौका मिले, ऐसा हमारा मानना है। आने जल्दी ही इसके बारे में हम आपको योजना बताएंगे। थैंक यू ऑनरेबल मिनिस्टर सर।